हेलो गाइस, दिस इज योगेश परिहार। टुडे वी विल डिस्कस अबाउट बेसिक्स ऑफ हार्ट साउंड। इस वीडियो को मैंने बहुत ही सिंप्लीफाइड करने की कोशिश की है, जिसमें कि कम टाइम में ज़्यादा ज़्यादा अपन गेन कर सकें, ज़्यादा ज़्यादा अपन समझ सकें। हम हार्ट साउंड को पूरा एक लाइन डायग्राम यानी कि पूरे सिक्वेंशियली हम जानेंगे, जिसमें कि हम पहले देखेंगे एट्रियल सिस्टोल, जिसमें एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करेगा, जिसमें 30% वेंट्रिकुलर फीलिंग होगी, एज यू कैन अप्रिशिएट इन दिस डायग्राम ऑल्सो। जिससे कि एट्रिया में इतना प्रेशर जनरेट हुआ है जिससे ट्राइकस्पिड और मिट्रल वॉल दोनों ही ओपन होंगे, जिससे कि वेंट्रिकल में 30% फीलिंग होगी। अगर कोई पेशेंट है एट्रियल फिब्रिलेशन या फिर एट्रियल फ्लटर का, तो उस पेशेंट में क्या होगा, एट्रिया ठीक से कॉन्ट्रैक्ट नहीं होगा, जिसके कारण 30% जो वेंट्रिकुलर फीलिंग होना थी वो अब कॉम्प्रोमाइज हो जाएगी। इस पेशेंट में हार्ट बीट फास्ट होगी, पेशेंट में हाइपोटेंशन हमको देखने को मिलेगा। नॉर्मल फिजियोलॉजी हमको क्या बोलती है, अगर हार्ट बीट फास्ट है यानी कि हमको हाइपरटेंशन देखने को मिल सकता है पेशेंट में, बट इस पेशेंट में एट्रियल फ्लटर या फिर एट्रियल फिब्रिलेशन के पेशेंट में हमको हाइपोटेंशन देखने को मिलेगा। वो क्यों देखने को मिलेगा, क्योंकि ड्यू टू इम्प्रॉपर एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन। यहाँ पर हम देख पा रहे थे जैसे कि एट्रिया ठीक से कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर पाएगा, जिसके कारण हार्ट में लेस ब्लड आएगा, यानी कि कम ब्लड आएगा हार्ट के अंदर, वहीं पर बाहर भी कम ही जाएगा। अब एट्रिया से वेंट्रिकल में ब्लड आ गया है, जिसके कारण एट्रिया का प्रेशर कम हो जाएगा, जिस कारण से जो ट्राइकस्पिड और मिट्रल वॉल हैं वो दोनों ही क्लोज कर जाएंगे। उनकी क्लोजिंग के कारण, मिट्रल और ट्राइकस्पिड वॉल की क्लोजिंग के कारण जो हार्ट साउंड हमको सुनने को मिलता है वो रहता है फर्स्ट हार्ट साउंड। इस केस में वेंट्रिकल्स का प्रेशर इंक्रीज होने लगेगा अब, बट प्रेशर इतना सफिशिएंट नहीं होगा जिससे कि एओर्टिक और पल्मोनरी वॉल को ओपन कर सके, बट प्रेशर स्टिल इंक्रीजिंग। यहाँ पर ट्राइकस्पिड मिट्रल वॉल दोनों क्लोज होंगे, एओर्टिक पल्मोनरी वॉल दोनों क्लोज होंगे। उस कंडीशन को हम बोलेंगे आइसोवॉल्यूमिक कॉन्ट्रैक्शन, जिसमें कि हम देख पा रहे हैं वेंट्रिकल्स में प्रेशर इंक्रीज हो रहा है। वेंट्रिकल में प्रेशर इंक्रीज होने के कारण मिट्रल और ट्राइकस्पिड वॉल, जैसे कि हम देख पा रहे हैं, ट्राइकस्पिड और मिट्रल वॉल दोनों ही बल्ज कर गए हैं। यहाँ पर क्यों कर गए हैं, क्योंकि वेंट्रिकल्स में प्रेशर इंक्रीज हो रहा था। प्रेशर इतना सफिशिएंट होता है वेंट्रिकल्स का, जिससे कि वो एओर्टिक और पल्मोनरी वॉल को ओपन करता है, जिस कारण से हमको जो हार्ट साउंड सुनने को मिलती है वो होता है इजेक्शन क्लिक, जिसमें कि एओर्टिक और पल्मोनरी वॉल दोनों ही ओपन होते हैं, जिसके कारण हमको इजेक्शन क्लिक सुनने को मिलता है। यहाँ पर आपको एक और बात जान लेनी चाहिए, वेंट्रिकल से इक्वल ब्लड इजेक्ट होगा, साथ में दोनों ही सेम टाइम पर कॉन्ट्रैक्ट करेंगे। सपोज 1 ml का डिफरेंस आया है, तो वो जो 1 ml रहेगा वो कहाँ रहेगा, वेंट्रिकल्स में रहेगा, वेंट्रिकल में एक्यूमुलेट होने लगेगा। इन केस पेशेंट की हार्ट रेट 60 है, तो एक बीट में 1 ml का डिफरेंस आ रहा है, तो 60 बीट में कितना होगा, 60 ml। वहीं पर अगर अपन देखें 10 मिनट्स में 600 ml का डिफरेंस आएगा, यानी कि वो 600 ml कहाँ रहेगा, वेंट्रिकल तो रखेगा नहीं इतना, तो ये पहुंचा देगा डायरेक्ट कहाँ पर, लंग्स के पास। और लंग्स में हमको देखने को मिलेगा पल्मोनरी इडिमा, जिसके कारण पेशेंट की 10 मिनट में ही डेथ हो सकती है। वेंट्रिकल के सिस्टोल में हमने क्या जाना था कि यहाँ पर एओर्टिक और पल्मोनरी वॉल दोनों ओपन होंगे, जिसके कारण हमको इजेक्शन क्लिक सुनने को मिलेगा। यहाँ पर हमें वेंट्रिकल्स के प्रेशर के कारण ट्राइकस्पिड और मिट्रल वॉल में बल्जिंग देखने को मिली थी। अब क्या होगा, वेंट्रिकल में प्रेशर कम होने लगेगा, जिसके कारण मिट्रल और ट्राइकस्पिड वॉल दोनों ही नॉर्मल पोजिशन पे आ जाएंगे अपनी, जो बल्ज हुए तो पहले अब वो नॉर्मल पोजिशन पे आ जाएंगे। और यहाँ पर जो एओर्टिक और पल्मोनरी वॉल है, एओर्टिक और पल्मोनरी वॉल जो रहेंगे वो भी क्लोज हो जाएंगे, जिसके कारण हमको जो हार्ट साउंड सुनने को मिलेगी वो रहेगी सेकंड हार्ट साउंड। इस केस में ब्लड आना स्टार्ट हो जाएगा एट्रिया में, बट वो वेंट्रिकल्स में नहीं जा पाएगा। क्यों, क्योंकि यहाँ पर ट्राइकस्पिड और मिट्रल वॉल क्लोज हैं, और साथ ही साथ एओर्टिक और पल्मोनरी वॉल भी क्लोज हैं, जिससे कि हार्ट का रिलैक्सेशन स्टार्ट होगा। बट ये कंप्लीट रिलैक्सेशन अपन नहीं बोलेंगे अभी, जिसको अपन बोला है आइसोवॉल्यूमिक रिलैक्सेशन। सेकेंड हार्ट साउंड के बाद हमने देखा यहाँ पे मिट्रल और ट्राइकस्पिड वॉल दोनों ओपन होंगे, और ओपनिंग के टाइम पे जो हमको साउंड सुनाई देगा वो होगा ओपनिंग स्नैप, जिसमें कि हमको 70% वेंट्रिकुलर फीलिंग देखने को मिलेगी यहाँ पर, जिसमें हमने कहा है रैपिड वेंट्रिकुलर फीलिंग। यहाँ पर मिट्रल और ट्राइकस्पिड वॉल दोनों ओपन होंगे, जिसके कारण हमको ओपनिंग स्नैप सुनाई देगी, वो होगी S2 के बाद में। अब इसे हम समराइज कर लेते हैं, जिसमें कि सबसे पहले हमने देखा था एट्रियल सिस्टोल, जिसके एट्रिया का कॉन्ट्रैक्शन हुआ था और वेंट्रिकल्स में 30% फीलिंग हुई थी। उसके बाद हमने देखा था एट्रिया में जो प्रेशर होगा वो कम होगा, जिसके कारण से ट्राइकस्पिड और मिट्रल वॉल क्लोज करेंगे। उस टाइम पे जो हमको हार्ट साउंड सुनने को मिलेगी वो रहेगी S1, क्योंकि एट्रियल सिस्टोल के एंड में हमको सुनने को मिलती है जब ट्राइकस्पिड और मिट्रल वॉल क्लोज कर जाएंगे। S1 के बाद हमने देखा था इजेक्शन क्लिक हमको सुनने को मिल रहा था। इजेक्शन क्लिक क्यों सुनने को मिल रहा था, क्योंकि यहाँ पर एओर्टिक और पल्मोनरी दोनों वॉल ओपन हो जा रहे थे, और हमें एक बल्जिंग देखने को मिल रही थी, वो थी ट्राइकस्पिड और मिट्रल वॉल की। क्यों, क्योंकि यहाँ पर वेंट्रिकल्स में प्रेशर ज़्यादा हो रहा था। प्रेशर इतना ज़्यादा था कि उसने पल्मोनरी
सॉरी एओर्टिक और पल्मोनरी वॉल्स को ओपन कर दिया था, जिसके कारण हमको इजेक्शन क्लिक साउंड सुनने को मिल रहा था। ये जस्ट S1 के बाद ही होता है। इजेक्शन क्लिक के बाद हमने देखा था यहाँ पर सेकंड हार्ट साउंड हमको सुनने को मिल रही थी। वो क्यों मिल रही थी? क्योंकि यहाँ पर एओर्टिक और पल्मोनरी वॉल दोनों ही क्लोज कर गए थे। एओर्टिक वॉल पहले क्लोज होते हैं पल्मोनरी वॉल से। इन दोनों के बीच का जो गैप होता है वो होता है अप्रोक्स 30 मिलीसेकेंड। पहले एओर्टिक वॉल क्लोज होगा, उसके बाद पल्मोनरी वॉल क्लोज होगा। S2 के बाद हमको सुनने को मिली थी ओपनिंग स्नैप, जो कि मिट्रल और ट्राइकस्पिड वॉल की ओपनिंग के कारण हमको सुनने को मिली थी जस्ट आफ्टर S2। यहाँ पर हमने ट्राइकस्पिड और मिट्रल वॉल जैसे ही ओपन होंगे वैसे ही 70% वेंट्रिकुलर फीलिंग होगी। इसको अपन बोलेंगे रैपिड वेंट्रिकुलर फीलिंग। यहाँ पर हमको ओपनिंग स्नैप सुनने को मिलेगा, जो कि जस्ट आफ्टर S2 सुनने को मिलेगा। यहाँ पर हम इसे इस तरह से भी समझ सकते हैं, S1 और S2 के बीच का जो गैप होता है उसे हम बोलते हैं सिस्टोल। वहीं पर S2 और S1 के बीच का गैप जो होता है उसे हम बोलते हैं डायस्टोल। तो S1 के जस्ट बाद हमको जो सुनने को मिल रहा था वो था इजेक्शन क्लिक। जस्ट यहाँ पर आप देख सकते हैं S1 के जस्ट बाद था इजेक्शन क्लिक। उसके बाद हमें देखने को मिल रहा था S2, जो कि एओर्टिक और पल्मोनरी वॉल दोनों के क्लोजिंग पे हमको सुनने को मिल रहा था। उसके बाद जैसे ही मिट्रल और ट्राइकस्पिड वॉल ओपन होंगे तब हमें S2 के जस्ट बाद ओपनिंग स्नैप सुनने को मिल रहा था। ओपनिंग स्नैप के बाद हमें S3 सुनने को मिलता है, फिर S4, उसके जस्ट बाद वापस से S1। ये साइकिल इसी तरह से चलती रहेगी, जिसमें अगर अपन समझें S1 और S2 के बीच का जो गैप होता है उसे हम बोलते हैं सिस्टोल। वहीं पर S2 और S1 के बीच का गैप को बोलते हैं हम डायस्टोल। ठीक है, यहाँ पर S1 के बाद इजेक्शन क्लिक, S2 के बाद ओपनिंग स्नैप। वहीं पर हमने देखा था आइसोवॉल्यूमिक रिलैक्सेशन, जो कि S2 और ओपनिंग स्नैप के बीच का ड्यूरेशन होता है। फिर रैपिड वेंट्रिकुलर फीलिंग हमको देखने को मिली थी। उसके बाद S4 के करस्पॉन्ड हमको देखने को मिलेगा यहाँ पर डायस्टेसिस, यानी कि स्लो फीलिंग ऑफ वेंट्रिकल्स। उसके बाद S4 के जस्ट बाद आ जाता है S1। ये साइकिल इसी तरह चलती रहेगी, उसको हम बोलेंगे एट्रियल सिस्टोल। यहाँ पर एट्रियल सिस्टोल फिर से स्टार्ट हो जाएगा, जिसमें कि 30% वेंट्रिकुलर की फीलिंग होगी। अब अपन देखेंगे यहाँ पर हाई पिच साउंड होते हैं और कौन कौन से लो पिच साउंड होते हैं। अगर लो पिच की बात की जाए तो पूरी कार्डियोलॉजी में हमें ध्यान रखना है, लो पिच साउंड सिर्फ 3 होते हैं, S3, S4 और ट्यूमर प्लॉप साउंड। उसके अलावा जितने भी साउंड हमको सुनने को मिलेंगे वो होंगे सारे हाई पिच साउंड। हाई पिच साउंड को हम डायफ्राम पार्ट से सुन सकते हैं स्टेथोस्कोप के। वहीं पर लो पिच साउंड को बेल पार्ट, यानी कि जस्ट उसका जो पीछे वाला छोटा वाला पार्ट होता है उससे हमको सुनने को मिलेगा। ध्यान रखना, लो पिच साउंड सिर्फ 3 होते हैं, S3, S4 और ट्यूमर प्लॉप साउंड, जो कि एक बिनाइन ट्यूमर है एट्रियल मिक्सोमा, उसमें हमको सुनने को मिलेगा। ये एक बिनाइन ट्यूमर होती है, जिसको कि हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। S3 को हमने वेंट्रिकुलर गैलोप रिदम भी बोला है, विच इज ड्यू टू रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग, जो कि हमें स्पेशली कंजेस्टिव हार्ट फेलियर के पेशेंट में देखने को मिलेगा, जिसमें कि हार्ट बीट फास्ट। वहीं पर S4 को हमने एट्रियल गैलोप रिदम या फिर एट्रियल किक भी बोला है, जिसमें कि एट्रिया का कॉन्ट्रैक्शन होता है और उससे फोर्स जनरेट होता है। थैंक यू सो मच गाइस, आपने मुझे पेशेंसफुली यहाँ तक सुना। वहीं पर हम नेक्स्ट वीडियो में जानेंगे ट्यूमर प्लॉप साउंड, जो कि एट्रियल मिक्सोमा में हमको सुनने को मिलती है। वो होती है एक बिनाइन कार्डिक ट्यूमर। वहीं पर हम देखेंगे पेरिकार्डियल नॉक या फिर पेरिकार्डियल शडर या फिर पेरिकार्डियल शॉक को। प्लीज़ सब्सक्राइब अवर चैनल और आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं मेडिसिनर्जी टेलीग्राम चैनल पर। थैंक यू।